के सामने नया नवेला WAG-11। दोस्तों आज सुबह ही मुझे सत्याभाई से एक खबर मिली कि वाराणसी जंक्शन के पास WAG-11 आया हुआ है। तो मैंने सोचा फटाफट आप सभी के लिए छोटा सा क्लिप बनाता हूँ। तो ये रहा हमारा नया नवेला WAG-11। अगर आप लोग उसको ध्यान से देखें तो ये बिल्कुल हमारे वैप 7 और वैग 9 की तरह दिख रहा है, लेकिन हालांकि ये कंफर्म नहीं है कि जो इसकी आउटर बॉडी शेल है वो किसका यूज़ किया गया है। लेकिन एक बात तो कंफर्म है कि इसे डीजल लोकोमोटिव वर्क्स यानी कि DLW वाराणसी में बनाया गया है। वैसे आप लोग यहाँ साफ साफ देख सकते हो कि यहाँ अक्टूबर 2018 में इस लोकोमोटिव को DLW से बाहर निकाला गया है। अच्छा, यहाँ ये बात तो कंफर्म नहीं है कि जो इस लोकोमोटिव का आउटर शेल है वो किस लोकोमोटिव से लिया गया है, लेकिन ये बात कंफर्म है कि इस लोकोमोटिव की जो बोगीज हैं और कुछ इनर पार्ट्स हैं वो हुबली डिवीजन के WDG-4 का यूज़ किया गया। मतलब कि हुबली डिवीजन के जो WDG-4 हैं उनकी बोगीज का इस्तेमाल हुआ है इस लोकोमोटिव में। यहाँ एक पॉइंट ये भी है कि जैसे हमारे WAG-12 को बनाया गया था, मतलब दो लोकोमोटिव्स को एक साथ जोड़ करके बनाया गया था, ठीक वैसे ही यहाँ WAG-11 में दो लोकोमोटिव्स का इस्तेमाल हुआ है। यह आप साफ साफ देख सकते हैं कि यहाँ दो लोकोमोटिव्स को जोड़ा गया है और यहाँ बीच में एक वेस्टिबुल है, मतलब कि आप एक लोकोमोटिव से दूसरे लोकोमोटिव के अंदर जा सकते हैं। और रही बात पावर की, तो इस लोकोमोटिव की जो पावर होगी वो 10,000 HP से ज़्यादा होगी, क्योंकि साफ साफ यहाँ पे दो लोकोमोटिव्स का इस्तेमाल हो रहा है और ये लोकोमोटिव्स जब भी ट्रैक्स पे चलेंगी तो दो लोकोमोटिव्स के साथ ही चलेंगी। अच्छा, यहाँ मज़े की बात ये है कि जो हमारी रेलवेज़ है ना वो जोड़ तोड़ करने में बहुत माहिर है। मतलब कि जोड़ तोड़ करके एक नया लोकोमोटिव बनाना बहुत बखूबी आता है हमारे रेलवेज़ को। तो हम ये सोचते हैं कि यार हम फिर WAG-12 जैसे लोकोमोटिव को बाहर से इंपोर्ट क्यों करते हैं जब हम खुद ऐसे लोकोमोटिव घर में बना सकते हैं। तो हालांकि वो बात अलग है कि WAG-12 की जो स्पेसिफिकेशंस है, जो एडवांसमेंट है वो काफ़ी अच्छी है, लेकिन फिर भी हमारे जो इंजीनियर्स हैं ना उनके पास बहुत काबिलियत है। मतलब जोड़ तोड़ करके ऐसे लोकोमोटिव बनाना सच में बहुत बड़ी बात है और इस काम के लिए हम DLW वाराणसी की जितनी तारीफ करें वो कम है। दोस्तों फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। ये एक छोटा सा क्लिप था जो मैं आप सभी के साथ शेयर करना चाहता था। वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो लाइक कमेंट जरूर से करिएगा और अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर से करिएगा। थैंक यू वीडियो को देखने के लिए। जय हिंद एंड गॉड ब्लेस यू ऑल।